शिल्पा's fresh garden salad. कहाँ से? व्यू शिल्पा के गार्डन से। दी। और ये ग्लो गार्डन से। पेड़ पे उगता है क्या? नेचुरली हाँ, मामा अर्थ के साथ विटामिन सी और हल्दी की नेचुरल गुडनेस से बना मामा अर्थ विटामिन सी फेस वॉश। नो सल्फेट्स और टॉक्सिन्स। ये स्किन को दे एक फ्रेश ग्लो नेचुरली। मामा अर्थ ये नेचुरल प्रोडक्ट्स बनाते हैं और पेड़ भी उगाते हैं।
Hmm.